हेलो स्टूडेंट्स, हाउ आर यू ऑल। आई होप यू ऑल आर फाइन एंड स्टेइंग होम सेफली। सो स्टूडेंट्स, आई एम योर कंप्यूटर एंड जीके टीचर्स फ्रॉम एलपीएम पब्लिक स्कूल विच इज़ सिचुएटेड इन गोला बाजार, गोरखपुर। सो स्टूडेंट्स, फ्रॉम फ्यू वीडियोज वी आर डूइंग द रिविजन ऑफ चैप्टर 5, दैट इज मोर ऑन माइक्रोसॉफ्ट पेन। इन दैट वी हैव स्टडीड अबाउट some topic, that is select tool, moving and copying an object, rotating and flipping an object, resize or skew an image, opaque and transparent option in pen. Till this much topic we have studied, we have do the revision. So today we are going to do the revision on the topic zooming the drawing. We are zooming the drawings. Here this is the zooming the drawing. So in zooming the drawing, can you know what is zoom mean? Yeah, to zoom means to increase or decrease the view size of a drawing on the monitor. Means zoom means what? To increase or decrease the view size of a drawing on the monitor. What is the meaning of zoom? Zoom का मतलब होता है हमने जो drawing में monitor पे जो drawing हमने अपना view कर रखा है, open कर रखा है, उसकी size को बड़ा या छोटा करना, increase और decrease. Zoom का मतलब होता है pictures, कोई भी pictures या drawing हो जो भी हमारे monitors पे view कर रहा है, show कर रहा है, उसके size को छोटा या बड़ा करना. Okay? To zoom in, follow these steps. अगर suppose we want to zoom, to increase the size of our drawing which is viewed on the monitor, we have to follow some steps. Okay? You know which first steps should be followed here? See, the first one is to open a drawing. First of all, we have to open a drawing. सबसे पहले हमने जो drawing बनाकर अपने monitor में save कर रखी है, हम अपने उस drawing को open करेंगे. Okay? First we should open a drawing. After that, on the view tab of the zoom group, click on the zoom in button. हम जब अपनी drawing को open करेंगे, उसके बाद क्या करेंगे, हम view tab में जाएंगे. कहाँ जाएंगे? View tab. देखो यहाँ पे see है, यहाँ पे show कर रहा है view tab. Okay? View tab में जाके वहाँ पे हमें मिलेगा zoom group. See here, यहाँ पे हमें zoom group मिल रहा है. Got it? In zoom group, हमें कहाँ click करना है? Zoom in पे. कहाँ क्लिक करना है? Zoom in पे. Where is zoom in? See here. Okay? View tab में जाके हम zoom group से zoom in button पर क्लिक करेंगे. Okay? We will click on the zoom in button in view tab of the zoom group. The view size of drawing gets larger. जैसे ही हम zoom in button पे क्लिक करेंगे, हमारा जो drawing का जो size है वो बड़ा हो जाएगा. Just it's shown in the figure. I will show you the example. See here. See. This drawing is drawn here. It is drawn. It is in small size. When you will click on the zoom in button, the size of the drawing is increased. The size of the drawing is get larger. So can you able to understand? Good. And suppose next is what? See? To zoom out, follow this step. Suppose we want to zoom out from our picture drawing. पहले हमने क्या किया, हमारे pictures को जिसको जो भी pictures हमने select किए थे, जो भी pictures हमने यहाँ पे अपने screen पे show था, जैसे ही हमने zoom in button पे click किया, हमारा जो picture है उसका size जो है बड़ा हो गया. It's increased. It gets larger.
बट इफ़ यू वॉन्ट टू जूम आउट फ्रॉम दिस टेप, लेकिन सपोज आप चाहते हैं कि ये तो बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया है, क्लियर नहीं शो कर रहा है, और आप अपने इमेज से आपने जूम आप क्या करना चाहते हैं, अपने ड्राइंग को जो इसका साइज आपने बड़ा किया है जूम इन बटन प्रेस करके, अगर जूम इन बटन से आप जूम आउट होना चाहते हैं तो उसके लिए हम क्या करेंगे, व्हाट वी विल डू, फर्स्ट वी विल व्हाट गो इन द व्यू टैब, क्लिक ऑन द जूम आउट बटन। तो हम क्या करेंगे, सी हियर, पहले हम क्या करेंगे, जस्ट सी हियर, हम वापस से बेटा कहाँ जाएंगे, व्यू बटन में वापस से हम कहाँ जाएंगे, सी वापस से हम व्यू बटन में जाएंगे। अब व्यू बटन में जाएंगे तो यू कैन एबल टू सी जूम इन के साइड में जूम आउट बटन दिया हुआ है, तो वी विल क्लिक ऑन द जूम आउट बटन, वी विल क्लिक ऑन द जूम आउट बटन। As we click on the zoom out button, the view size of the drawing gets smaller. जैसे ही हम zoom out button पे क्लिक करेंगे, हमारा जो drawing का size है वो छोटा हो जाएगा, क्या हो जाएगा, वो छोटा हो जाएगा। See, I will show you. See, can you able to see here? जब हमने zoom in किया था तो हमारे drawing का figure जो है, size जो है लार्जर में हो गया था, और व्हेन वी हैव जूम आउट, जैसे हमने जूम आउट बटन पे क्लिक किया, हमारा आवर द ड्राइंग इमेजेस गेट स्मॉलर इन साइज। कैन यू एबल टू सी, मींस हमारे ड्राइंग का जो साइज था वो क्या हो गया, स्मॉलर हो गया। ओके, कैन यू एबल टू सी, ओके, देन सो बाय दिस वी कैन इंक्रीज और डिक्रीज द व्यू साइज ऑफ एन इमेज। आफ्टर दैट See here, the default view size of paint display screen is 100%. हमारे जो उसमें व्यू साइज जो होता है पेंट डिस्प्ले जो हमारा शो करता है वो बाय डिफ़ॉल्ट ऑलरेडी पहले से 100 स्क्रीन पे जो भी ड्राइंग शो करता है वो ऑलरेडी कंप्यूटर द्वारा बाय डिफ़ॉल्ट वो ऑलरेडी पहले से ही 100% पे होता है। क्लिक ऑन द 100% बटन एट द बॉटम ऑफ द स्क्रीन ब्रिंग द ड्राइंग व्यू बैक टू नॉर्मल साइज। जैसे हमने जूम आउट जूम इन करके हमने साइज बड़ा कर दिया था अपने ड्राइंग का, सी आपने ड्राइंग बड़ा कर दिया था, और जूम आउट के बाद हमने क्या किया था, सी जूम इन करके हमने साइज बड़ा कर दिया, और व्हेन वी प्रेस द जूम आउट बटन तो हमारे ड्राइंग एरिया का साइज क्या हो गया, स्मॉलर हो गया। इट गेट्स लार्जर इन जूम इन एंड गेट्स स्मॉलर इन जूम आउट। बट इफ यू वॉन्ट टू बी एक्चुअल साइज ऑफ योर ड्राइंग, सपोज आप अपने ड्राइंग का एक्चुअल साइज जो जैसा पहले था वैसा चाहते हैं, तो फॉर डैट यू हैव, सी हियर, यू हैव, देयर इज अ, इन फिगर 5.7 सी देयर इज अ डिफॉल्ट व्यू साइज दैट इज 100%, दैट इज माइनस साइन एंड प्लस साइन, विद द हेल्प ऑफ दिस वी कैन ब्रिंग द ड्राइंग व्यू बैक टू नॉर्मल साइज। तो हम इसमें यहाँ पर जाके 100% पर ला के, बिकॉज जब जो भी ड्राइंग हम ड्रॉ अपने व्यू पे स्क्रीन पे रखे हैं वो ऑलरेडी बाई डिफॉल्ट 100% में ही होता है, तो हम यहाँ पर आके डिफॉल्ट व्यू साइज में 100% पे ला करेंगे तो हमें हमारा क्या हो जाएगा, हमें हमारा जो ड्राइंग है वो एक्चुअल साइज में वापस मिल जाएगा। रिमेंबर जूम कमांड इंक्रीजेज और डिक्रीजेज द व्यू साइज ऑफ द पिक्चर नॉट द एक्चुअल साइज। आप यह हमेशा ध्यान रखना कि जूम कमांड जो हमारे पिक्चर्स को इंक्रीज या डिक्रीज करता है वो जब वो जो है हमारे एक्चुअल साइज हमारे जो पिक्चर का एक्चुअल साइज होता है वो एक्चुअल साइज नहीं होता है, या तो वो जो इंक्रीज करने पे बड़ा कर देता है और डिक्रीज करने पे छोटा कर देता है, इसलिए वो हमारा क्या होता है हमारे ड्राइंग का एक्चुअल साइज नहीं होता है। इफ वी वांट, अगर हमें हमारा एक्चुअल साइज चाहिए तो हमें उसके लिए क्या करने को पड़ेगा, द डिफ़ॉल्ट व्यू साइज ऑफ पेंट डिस्प्ले स्क्रीन इज, जो बाय डिफ़ॉल्ट जो पेंट डिस्प्ले जो स्क्रीन पे जब हमने पहले किया था कोई भी चेंजेस लाने से पहले जो ड्राइंग हमने स्क्रीन पे लाया था वो ऑलरेडी 100% पे रहता है, तो क्लिकिंग ऑन द 100% बटन तो हम क्या करेंगे, 100% बटन पर क्लिक करेंगे। कहाँ पे क्लिक करेंगे, सी
दिस इज़ द 100% बटन। जैसे ही आप 100% बटन पे क्लिक करोगे, योर ड्राइंग व्यू विल बैक टू फॉर टू नॉर्मल साइज। जैसे हम 100% बटन पे क्लिक करेंगे, हमारा जो ड्राइंग है वो वापस पहले जैसे अपने नॉर्मल साइज में रिटर्न आ जाएगा। आई थिंक दिस मच इज यू कैन बी एबल टू रिमेंबर अबाउट द जूमिंग द ड्राइंग। नेक्स्ट इज व्हाट? सेटिंग अ ड्राइंग। नेक्स्ट इज सेटिंग अ ड्राइंग एज डेस्कटॉप। सेटिंग अ ड्राइंग एज डेस्कटॉप बैकग्राउंड। इन दिस व्हाट वी हैव टू डू, सी हियर, सपोज we want to set our drawing on a desktop background, we have to follow some steps। अगर आप अपनी ड्राइंग को अपने डेस्कटॉप बैकग्राउंड पे सेट करना चाहते हैं तो उसके लिए कुछ स्टेप्स है जिसकी मदद से हम अपने क्या कर सकते हैं, ड्राइंग को डेस्कटॉप बैकग्राउंड में सेट कर सकते हैं। फॉर डैट व्हाट वी हैव टू डू, सी हियर, फर्स्ट वन, फर्स्ट क्लिक ऑन द फाइल टैब। सबसे पहले हम क्या करेंगे, अगर हम अपने ड्राइंग को सेट करना चाहते हैं तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सी हियर, सबसे पहले हम फाइल टैब पे क्लिक करेंगे। पहले हम क्या करेंगे, फाइल टैब पे क्लिक करेंगे। आफ्टर क्लिकिंग ऑन फाइल टैब, देन नेक्स्ट इज सेट द सेट एज डेस्कटॉप बैकग्राउंड। सी, जैसे हम फाइल टैब पे क्लिक करेंगे, कैन यू एबल टू सी हियर, फर्स्ट पॉइंट वी हैव क्लिक ऑन द फाइल टैब। After clicking on the file tab, there is a option shows set as desktop background. Set as desktop background. With the help of this desktop background, see here. Okay, when you click on the file tab, after that we have to select the, उसके बाद हम क्या करेंगे, set as desktop background को select करेंगे। सेट एज डेस्कटॉप बैकग्राउंड को सेलेक्ट, ऑप्शंस को सेलेक्ट करेंगे फ्रॉम द क्वेयर, फ्रॉम द ड्रॉप डाउन लिस्ट, फ्रॉम द ड्रॉप डाउन लिस्ट। सो आफ्टर दिस चूज एनी वन ऑफ द थ्री ऑप्शंस इन द राइट पेन। अब राइट पेन में हमें थ्री ऑप्शंस दिए गए हैं। सी, यू कैन एबल टू सी हियर, थ्री ऑप्शन इज गिवन हियर सेट। जब हम सेट एज डेस्कटॉप बटन पे क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पे थ्री ऑप्शन शो करेगा। ओके, इट विल शो द थ्री ऑप्शन, डेट इज व्हाट, फिल, सी, फर्स्ट वन इज फिल टाइटल सेंटर, गॉट इट, आई रिपीट अगेन, फिल टाइटल देन सेंटर। ओके, दिस थ्री ऑप्शंस, इन दिस थ्री ऑप्शन वी हैव टू चूज एनी वन। हम इस थ्री ऑप्शन में से कोई भी एक ऑप्शन चूज करेंगे। अगर फिल चूज करते हैं तो फिल द एंटायर स्क्रीन विद द पिक्चर, तो पूरे कंप्लीट एंटायर स्क्रीन पे हमारा पिक्चर जो है फिल हो जाएगा। सपोज हम टाइटल को करते हैं तो टाइटल जो क्या होता है, टाइटल द पिक्चर सो इज टू इज रिपीटेड एंड फिल द एंटायर स्क्रीन। तो वो टाइटल के शेप में बार बार उसी चीज़ को, पिक्चर्स को रिपीट करके पूरी स्क्रीन को कवर करता है, फिल करता है। और सपोज वी आर सेलेक्टिंग सेंटर, तो सेंटर मीन्स द पिक्चर इन द मिडल ऑफ द स्क्रीन, मीन्स पूरे स्क्रीन के, कंप्यूटर के पूरे स्क्रीन के एकदम सेंटर में एक बॉक्स की तरह आपका जो पिक्चर है वो वहाँ पे शो करेगा। सो इसमें से जैसा हमें चाहिए, जिस तरह से हम अपने अपनी ड्राइंग को अपने कंप्यूटर स्क्रीन के बैकग्राउंड में, डेस्कटॉप बैकग्राउंड में सेट करना चाहते हैं, वी कैन चूज एनी वन ऑप्शन। विद द हेल्प ऑफ दिस एनी वन ऑप्शन वी कैन सेट द डेस्कटॉप बैकग्राउंड, वी कैन सेट अवर ड्राइंग ऑन द डेस्कटॉप बैकग्राउंड। ओके, सो आफ्टर दिस नेक्स्ट इज सी, देयर इज अ नोट गिवन, setting a drawing as desktop background, if you have not saved your drawing, paint with prompt you to save it first। अगर आपने अपने drawing को save नहीं किया है तो क्या होगा, see here, अगर हमने अपने drawing को save नहीं किया है तो हमें computer पूछेगा
क्या हैव यू सेव्ड योर ड्राइंग? तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम अपने ड्राइंग को सेव करेंगे। सब जैसे हमने सबसे पहले क्या करेंगे, हम अपने ड्राइंग को सेव करेंगे। फॉर सेव यू कैन क्लिक ऑन देयर सेव, अदरवाइज यू हैव अ शॉर्टकट की फ्रॉम द कीबोर्ड, डैट इज कंट्रोल प्लस एस शॉर्टकट की टू सेव द ड्राइंग। हम कीबोर्ड से भी कंट्रोल प्लस एस कॉम्बिनेशन की प्रेस करके अपने ड्राइंग को, अगर हमने सेव नहीं किया है तो हम अपने ड्राइंग को सेव कर सकते हैं। ओके, सी हियर, सपोज हमने फिल ऑप्शन को सिलेक्ट किया था तो आपके पूरे स्क्रीन पे आपका ड्राइंग शो कर रहा है। इस तरह से आपका जो ड्राइंग है वो डेस्कटॉप बैकग्राउंड में शो करेगा बाय द हेल्प ऑफ, जब हमने फिल अगर किया। सो क्लियर, सो बाय दिस वी हैव कंप्लीटेड द रिविजनल एक्सप्लेनेशन ऑफ चैप्टर 5 मोर ऑन माइक्रोसॉफ्ट पेंट। सो इन नेक्स्ट वीडियो आई विल सेंड यू द explanation of book exercises. So let's just go through on the flashback of the chapters once again. What we have studied in whole chapters here, we have studied about the rectangular selection tool and freeform selection tools are used to select a part or the complete picture. ओके, हमने क्या पढ़ा, रेक्टेंगुलर सेलेक्शन टूल और फ्री फॉर्म सेलेक्शन टूल जो है या तो पूरा कंप्लीट पिक्चर या फिर किसी भी पिक्चर या ड्राइंग का एक पार्ट अगर हमें सेलेक्ट करना है तो हम इनकी मदद से सेलेक्ट कर सकते हैं। कट कॉपी एंड पेस्ट ऑप्शंस आर प्रेजेंट इन द क्लिपबोर्ड ग्रुप। क्लिपबोर्ड ग्रुप होम टैब में, क्लिपबोर्ड ग्रुप में हमें कट कॉपी एंड पेस्ट ऑप्शंस जो है का कमांड मिलता है। रोटेटिंग मीन्स टू टर्न एन इमेज इन अ सीक्वेंस टूवर्ड्स अ पर्टिकुलर डायरेक्शन। रोटेटिंग का मतलब होता है कि हमारे इमेज को वो टर्न करता है और एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में, एक सीक्वेंस में, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में वो हमारे इमेजेस को टर्न करता है। एंड फ्लिपिंग अ पिक्चर मीन्स टू टर्न इट इनटू द अपोजिट डायरेक्शन। और सपोज हम अपने पिक्चर्स को फ्लिपिंग ऑप्शन कमांड देते हैं तो वो हमारे पिक्चर्स को जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में टर्न करता है। इट मीन्स सपोज हमारा पिक्चर्स का फेस जो है ईस्ट साइड में है तो वो वेस्ट साइड में कर देगा। ओके, टॉप में है तो बॉटम में हो जाएगा, लेफ्ट में है तो राइट में हो जाएगा। और यू नो जूम, जूम इन एंड जूम आउट फीचर्स आर यूज टू एनलार्ज और रिड्यूस द व्यू साइज ऑफ अ ड्राइंग। सो बाय दिस वी हैव कंप्लीटेड Chapter 5 Revisional Explanation. In next video, I will send you the book exercise explanation. So please students, go through on it and study well at home. Take care of yourself, and those who have not completed the fair copies, complete your fair copies chapter wise 1, 2, 3, 4, 5, 6 with the help of this video and PDF. Thanks. Thank you.